दोस्तों नमस्कार, आप सभी का स्वागत है हमारे एनवीरा एजुकेशन के इस यूट्यूब चैनल पर। और मैं संपत लेड आप सभी के लिए जो है हाल ही में हुई राजस्थान हाई कोर्ट भर्ती परीक्षा से लेकर एक नई अपडेट लेके हाजिर हो चुका हूं। तो यहाँ पर आज राजस्थान हाई कोर्ट भर्ती परीक्षा को लेकर जो एलडीसी के अंतर्गत जो टाइपिंग टेस्ट है उसका शेड्यूल जारी किया जा चुका है। यहाँ पर आप इस चीज़ को जरूर अपने पास है नोट डाउन कर लीजिएगा। जो भी एग्जाम जिनका क्लियर हो चुका है, जो टाइपिंग टेस्ट की तैयारी कर रहे हैं, तो वो यहाँ पर इसको जरूर देख लीजिएगा। यहाँ पर आपको दिया हुआ है एरिया, ठीक है। आर्या इंस्टीट्यूट ऑफ इंजीनियरिंग एंड टेक्नोलॉजी SP40 रिको इंडस्ट्रियल एरिया नियर होटल LE मार्डिन, ठीक है, दिल्ली रोड, कुकस, जयपुर। ठीक है, यहाँ पर आपका ये जो है शेड्यूल इसके अंदर रखा गया है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं डेट और टाइम इसके अंदर दी हुई है 26, ठीक है, मई को जो है आपके फर्स्ट शिफ्ट के अंदर आपके 12 बजे का जो रहेगा, जिसमें 16/10/01 से लेकर आपके 16/23/71 तक जिनके रोल नंबर आ रहे हैं, ठीक है, तो वो आपके यहाँ पर जो है इसके अंदर जो है टाइपिंग टेस्ट के अंदर जा सकते हैं। 27 तारीख को जो है यहाँ पर आपके फर्स्ट सेकंड थर्ड यानी 3 शिफ्टों में आपके एग्जाम इसके अंदर रहेंगे। ठीक है, ये टाइपिंग का रहेगा, जिसके अंदर आप यहाँ पर 16/23/72 से लेकर आपके 16/37/42 तक जो है वो आपके फर्स्ट शिफ्ट में जाएंगे। सेकंड शिफ्ट में आपके 16/37/43 से लेकर 16/51 तक जाएंगे इसके अंदर। थर्ड शिफ्ट के अंदर आपके जो है 3 बजे से लेकर 3:30 से है आपकी थर्ड शिफ्ट, जिसमें 16/51/14 से लेकर आपके 16/64/84 तक जाएंगे। और फिर आपके 28 मई को जो है आपके फर्स्ट सेकंड और थर्ड शिफ्ट इसके अंदर भी रखी गई है, जिसमें 16/64/85 से 16/78/55 जो है वो आपके फर्स्ट शिफ्ट में, 16/78/56 से लेकर 16/92/26 तक सेकंड शिफ्ट में, और थर्ड शिफ्ट में आपके 16/69/27 से लेकर 17/5/97 तक आपके थर्ड शिफ्ट में जाने वाले हैं। इसी प्रकार 29 मई को आपके जो है फर्स्ट सेकंड और थर्ड शिफ्ट में, फर्स्ट में 17/05/98 से लेकर 17/19/68 तक जाएंगे। सेकंड शिफ्ट में आपके 17/19/69 से लेकर 17/33/39 तक, और थर्ड शिफ्ट में आपके 17/33/40 से लेकर 17/47/10 तक जो है इसके अंदर जो है टाइपिंग टेस्ट वाले रोल नंबर जो है इसके अंदर ज्वाइन कर पाएंगे। तो ये कंप्लीट शेड्यूल जारी कर दिए गए हैं। इसको आप हमारे टेलीग्राम चैनल एनवीरा एजुकेशन से ज्वाइन कर सकते हैं। इसके अलावा कोई भी भर्ती परीक्षा की अपडेट को तुरंत प्राप्त करने के लिए इस चैनल को आप सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।